हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ वीडियो क्रिएटर बुलबुली मंडल, आगे हुए एक नई चैलेंज वीडियो लेकर। आप सब लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत बहुत अच्छे हैं। हम भी बहुत अच्छे हैं। आज का चैलेंज वीडियो क्या है आप लोगों को शायद टाइटल या थंबनेल देख के पता चल ही चुका है। आप लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि वॉशिंग मशीन पे कोई वीडियो बनाओ, कोई चैलेंज बनाओ, ये चैलेंज बनाओ, वो चैलेंज बनाओ, इससे करो उससे करो। मतलब हम आप लोगों को मेरी हर वीडियो पे एक दो कमेंट तो मिल ही जाएंगे कि ये चैलेंज लेकर आओ, वो चैलेंज लेकर आओ। तो आप लोगों के सारे रिक्वेस्ट को मैंने एक्सेप्ट किया और मैंने ये वीडियो बनाने वाली हूँ कि मतलब वॉशिंग मशीन पे ही बनाने वाली हूँ। तो आप लोग प्लीज़ देखते रहो वीडियो कैसा बना है। और गाइस प्लीज़, मैं वीडियो में जाने से पहले आप लोगों के एक ही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग अगर नए हो मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, और अगर पहले से ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो प्लीज़ गाइस लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। हे गाइस, चलते हैं वीडियो पे। ये गाइस अब लोग देख ही सकते हो, जो नाक के बीच का हिस्सा है ना, मैं उसी को ऐसे प्रेस कर रही हूँ। देखते हैं ऐसे होता है कि नहीं। मैं थोड़ा पास से दिखा सकती हूँ गाइस, देख लो आप लोग। गाइस ऐसे नहीं होता, नाक बहुत दुखता है गाइस। ऐसे नहीं होता, नहीं कर सकते गाइस। हेलो गाइस, तो ये था आज का चैलेंज वीडियो। आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना। मुझे तो ये चैलेंज करके बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया गाइस। तो आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। और आगे से गाइस आप लोगों को कौन कौन सी चैलेंज वीडियो चाहिए मुझे कमेंट करना। और प्लीज़ गाइस मेरी एक ही रिक्वेस्ट है आप लोगों को कि नोज़ चेंजिंग के ऊपर कोई भी चैलेंज वीडियो लेकर आने के लिए मुझे मत बोलना गाइस। इस चैलेंज पे मैंने बहुत सारे चैलेंज कर लिया है। तो गाइस प्लीज़, ये था वीडियो। आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले चैलेंज पे या अगले वीडियो पे। तब तक के लिए टाटा।